व्यक्ति को मुखबिर से सूचना मिली थी कि ये वेदा नदी के पास में एक व्यक्ति हथियार को बेचने के लिए जा रहा है, जिसकी तलाशी ली गई। तो जिसके पास से 3 हस्त निर्मित अवैध देसी पिस्टल और 6 नग कारतूस मिले हैं, जिसकी कुल कीमत देसी पिस्टल की 75,000 रुपये है और 6 नग कारतूस की 3,000 रुपये है। जिसके ऊपर अपराध क्रमांक 639 2024 25 27 आर्म्स एक्ट के तहत अपराध दर्ज किया गया है। आरोपी रुपेश पिता लक्ष्मीनारायण जायसवाल, जो सक्करखेड़ी का रहने वाला है, इसको गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पूछताछ की जा रही है। ये सिग्नूर के एक व्यक्ति से इसने खरीदना बताया है, जिसके आगे विवेचना के बाद इसको गिरफ्तार किया जाएगा।